अब एक और फंक्शन है count blank जो count a function था वो स्रिफ text count कर रहा था count blank जो है इसके opposite स्रिफ blank values ही count करता है जैसे अगर मैं यहाँ पर इसे मैं card करके count blank function लगाऊं और यहाँ पर range दूँँ अब दिखेंगे एक अंसर है जो यह वाला है अगर मैं यहाँ पर इस पेस लगा दूँगा तो वह 0 हो जाएगा क्योंकि अब वो टेक्स्ट होगा तो टेक्स्ट में count